फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल भूमि लव्स किचन में। आज हम बनाएंगे गुड़ की चाय, जो सेहत के लिए बहुत ही लाभप्रद होती है। गुड़ की चाय ठंडियों के मौसम में पीने से यह हमारे स्वास्थ्य को बहुत ही अच्छा रखती है। यह गुड़ की चाय हमारे शरीर को स्वस्थ रखती, सर्दी खांसी से बचाती है। तो हम गुड़ की चाय बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने गैस पे डंका रख दिया है और गैस की फ्लेम को मध्य कर दिया है। और मैंने ये 1 गिलास पानी लिया है। आप कप से भी ले सकती हैं, जो भी मेजरमेंट बने उसको आप ले सकते हैं। ये 1 गिलास दूध लिया है। गुड़ लिया है मैंने थोड़ा सा। ये अदरक को मैंने किस लिया है, थोड़ी सी अदरक को मैंने किस लिया है। और ये 2 चम्मच शक्कर ली है मैंने। ये चाय पत्ती ली है मैंने 1.5 चम्मच के करीब। तो हम फ्रेंड्स बनाना स्टार्ट करते हैं अपनी गुड़ की चाय को। ये देखिए, मैंने 1 गिलास पानी डाल दिया, फिर इसमें चाय पत्ती डाल दी, इसमें फिर मैंने शक्कर डाल दी। सभी इंग्रेडिएंट्स को हम इसमें डाल देंगे। अदरक, गुड़ सब इसमें हम डाल देंगे। फ्रेंड्स, ये पीरियड्स के समय के दर्द को कम करता है। गुड़ की चाय पीने से हमारा पेट को साफ करने में बहुत मददगार होती है गुड़ की चाय। और फ्रेंड्स, ये हमारी हड्डियों को भी मजबूत रखता है। आप इसका गुड़ का अगर थोड़ा सा टुकड़ा भी खाने के साथ ले लेना तो ये हमारी हड्डियों को बहुत मजबूत रखता है। और गुड़ की चाय पीने से तो हड्डियाँ बहुत ही मजबूत होती है। और सर्दी खांसी में, ठंडी में सर्दी खांसी से यह हमें बहुत बचाती है। तो फ्रेंड्स, गुड़ को जब तक हमारा गुड़ पिघल नहीं रहा है, बॉयल नहीं आ रही है, जब तक हम चम्मच से इसको हल्के हाथ से हिलाते जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए हमारी बॉयल आ चुकी है, लेकिन अभी हमारा गुड़ थोड़ा सा बाकी है, इसलिए अभी हम इसमें दूध नहीं डालेंगे और हल्के हाथ से इसको हम चलाते जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी बॉयल अच्छे से आ चुकी है और हमारा गुड़ भी अच्छे से मेल्ट देखिए हो चुका है। अब इसमें हम क्या करेंगे, दूध को डाल देंगे। और फ्रेंड्स, दूध डालने के बाद इसको रखना नहीं है, चम्मच से हल्के हाथों से इस तरीके से हिलाते जाना। अक्सर क्या होता है, हमारी चाय फट जाती है। वो डायरेक्ट गुड़ में डालने से चाय हमेशा फट जाती है, क्योंकि उसमें थोड़ा सा हल्का सा खारापन रहता है, इसके कारण से हमारी चाय फट जाती है। इसलिए हमें चम्मच से हल्के हाथ से इसको इस तरीके से हिलाते जाना है फ्रेंड्स। इस तरीके से धीरे धीरे हिलाते जाना है फ्रेंड्स। देखिए कितनी अच्छा चाय का कलर आ रहा है फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। नीचे लाल बटन दिख रही है, उसको दबा दीजिएगा। मेरी बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी चाय हमारी बन रही है। चम्मच से आपको रुकनी है, हल्के हल्के हाथ से इसको हिलाते जाना है, जिससे ये फटे ना। देखिए फ्रेंड्स, इसको देखिए हमारी बॉयल आ चुकी है। बस इसको 2 मिनट के लिए और बस उबालना है, ज़्यादा नहीं उबालना है। देखिए, तेज़ हो जाए तो मद्दी कर देना है, नहीं तो नीचे गिर जाएगी। ओके फ्रेंड्स, देखिए कितनी अच्छी कलर आया है और एकदम गाढ़ी मस्त गुड़ की चाय बन के तैयार। शरीर के लिए ये बहुत ही लाभदायक है, आप इसे बनाइए फ्रेंड्स। देखिए, अब हमारी चाय हो चुकी है। अब इसको हम बंद कर लेंगे और इसको एक बर्तन में छान लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये छान ली है। देखिए कितना अच्छा इसका फ्लेवर आया है। एकदम गुड़ की चाय गाढ़ी चाय बनके एकदम तैयार हो गई है फ्रेंड्स। देखिए, मैं आपको घुमा के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी गुड़ की चाय बनके तैयार हो गया। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। थैंक यू फ्रेंड्स।